ऐसे फल और सब्जी जो खुद बताते हैं कि मैं किस चीज के लिए फायदेमंद हूँ। तो नंबर 1 नारियल। गौर करना, नारियल हमारी खोपड़ी जैसा होता है, बाहर से सख्त और अंदर से नाजुक। इस पर हमारी खोपड़ी की तरह ही बाल जैसे रेशे भी होते हैं। और पता है, नारियल हमारी खोपड़ी के लिए होता भी बहुत फायदेमंद है। ये हमारे दिमाग को मजबूत, शांत और तरोताजा बनाता है। नंबर 2 सेब। शायद तुमने कहावत सुनी हो, एन एप्पल अ डे कीप्स द डॉक्टर अवे। मतलब रोज एक सेब खाना तुम्हें डॉक्टर से दूर रखता है। सेब दिखने में हमारे दिल जैसे नजर आते हैं और सेब से बढ़िया दिल का डॉक्टर और कोई नहीं है। नंबर 3 पुदीने के पत्तों की संरचना हमारे फेफड़ों की संरचना से काफी मेल खाती है और ये फेफड़ों के लिए होते भी बहुत फायदेमंद है। पुदीना फेफड़ों और सांस के रास्ते को साफ करता है, कफ ढीला करता है और शरीर में ऑक्सीजन